दोस्तों देख सकते हैं ये एलईडी धीमा जल रहा है और इसमें एक ये ब्लैक कलर का डॉट लग रहा है, यानी कि ये जो एसएमडी है ये फ्यूज है और इसको आपस में शॉर्ट कीजिएगा तो आपका एलईडी ओके हो जाएगा। लेकिन इसको हटाकर अगर आप शॉर्ट कीजिएगा तो ये ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, क्योंकि इसमें ऑलरेडी एक फ्यूज है। फिर इसको शॉर्ट कीजिएगा तो दूसरा फ्यूज हो जाएगा, फिर तीसरा फ्यूज हो जाएगा, चौथा पाँचवा, फिर करते करते आपका ये जो एमपीसीबी है ये इसका काम तमाम हो जाएगा। तो दोस्तों इसकी जगह में आप रेजिस्टेंस लगाइए, डायोड लगाइए, नहीं तो इस तरह का कोई भी ख़राब जो एमपीसीबी है उसमें से एक एसएमडी यहाँ पर ही इसको हीट करके यहाँ पर लगा दीजिए, आपका ये एमपीसीबी बच जाएगा। तो इस प्रकार से आप एमपीसीबी रिपेयर कर सकते हैं।